अस्सलामुअलैकुम। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए नींद में खर्राटों का बेहतरीन इलाज। सरसों का तेल नाक में डालें, खर्राटों का बेहतरीन इलाज है। सरसों के तेल को ड्रापर में डालें, फिर इससे रोज़ाना रात को सोते वक्त 4 से 5 कतरे एक एक करके नाक में डालें। सिर्फ सरसों का तेल डालना है, कोई और नहीं। कुछ ही अरसा में ये खर्राटे ख़त्म हो जाएंगे। ये हर बुज़ुर्ग आदमी का मसला है। तो मैं था उमैर, आप देख रहे थे मेरा यूट्यूब का चैनल। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। अल्लाह हाफिज़।